चलिए देखते हैं सीढ़ी कहाँ जाती है। गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, चलिए आज कहीं और घूमने लेके चलता हूँ मैं आपको। एक ऐसी जगह जहाँ आप ऑलरेडी जा चुके होंगे या जाना चाहते होंगे। जो जा चुके हैं वो मेरी नज़र से एक बार और देख लें, और जो जाना चाहते हैं उनके लिए सारी इन्फॉर्मेशन मैं यहाँ पे प्रोवाइड करूँगा। तो चलिए देखते हैं। का नाम है टेमघर। इस जगह का नाम है टेमघर। हाँ। लवासा जाने के पहले पड़ता है। हाँ हाँ। और आप कब से भैया यहाँ पे भुट्टे लोगों को दे रहे हैं? हम कम से कम 5-6 साल हो गया। 5-6 साल हो गया। हाँ। तो यहाँ जब बहुत ज़्यादा पानी गिरता है तो कैसे करते हैं आप? ऐसे ही प्लास्टिक डाल के उसमें चलाते हैं हम। अच्छा, आपका नाम क्या है भैया? मीका। हेलो फ्रेंड्स, हम आ चुके हैं लवासा। ये लवासा का मेन गेट है जहाँ से हम एंटर करते हैं। आज का मौसम बहुत ही अच्छा हो रहा है। फॉग छाया हुआ है चारों तरफ, लोग एंजॉय कर रहे हैं, हम भी कर रहे हैं। और मैं ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो कैप्चर करने की कोशिश करूँगा जिससे आप लोग एंजॉय कर पाएँ। इन सीढ़ियों को देखकर आप ये मत सोचिएगा कि ये सीढ़ियाँ स्वर्ग को जाती हैं, ऐसा कुछ भी नहीं। एक रास्ता ये जा रहा है, ऐसा करते हैं अब लौट लेते हैं, हमसे ना हो पाएगा।
यहाँ पे आप देख सकते हैं। आइए चलते हैं। तो चलिए अब लौटते हैं हम अपने होटल की तरफ।